Namaste everyone. I am Neetu Somani, your host and moderator for today. I am a yoga instructor and yoga therapist from Singapore. It is a great pleasure and honor to be among such great dignitaries and speakers today. Aap sabhi ka main tahe dil se swagat karti hoon. As you all know, 21st June is the International Day of Yoga. And we have started the celebrations already. Youthnews.online in association with National Youth Foundation, Indian Yoga Association, and Paramarth Niketan Ashram have organized International Yoga e-conclave, and today is the second day. We have some renowned and eminent speakers from all over the world to enlighten us. Yesterday was the first day of the conclave, and we had the privilege to listen to many spiritual gurus and yoga masters from all over the world sharing their wisdom and knowledge with us. It is my pleasure to extend a cheerful welcome to all of you for the second day of International Yoga e-Conclave 2021. I would like to thank the sponsors of the conclave who are City Montessori School, Vishwa and Vyasa Canada, the Art of Living Foundation, Hum Purna Yog Institute, Sarva Yoga International, Resonance the Yoga Studio, International Naturopathy Organization, SBPASS, World Yoga Federation, Yoga Alliance International, Sunmark Event Expert, Adhyatma Yoga Kendra, Soham Department of Yoga and Naturopathy, MJ College, Jalgaon, Anand Ashram Pondicherry, Dr. Nutan Ayurveda and Garbh Sanskar Academy, Manav Dharam Argentinian Hindu Parishad. Thank you all. The reach and spread of yoga today spans across continents. There are communities of yoga practitioners in almost every country in the world today. In order to benefit fully from yoga, to understand yoga in its entirety, we must reflect on who is a yogi. There is a beautiful shlok in Bhagavad Gita where Lord Krishna says, Yasmano dvijate loko, lokano dvijate chayah, harshamarsh bhayo dvegair, muktoya sach me priyah. By whom the world is not disturbed, and he who is not disturbed by the world, who is free from joy, impatience, fear, and distress. He is also dear to me. As you all know, we are going through extraordinary times with the pandemic still quite prevalent. As the world battles the COVID-19 pandemic on a war footing, India's traditional system of yoga has been established as a means to boost immunity, improve overall health and well-being. On 20th March 2020, Director General of the WHO also suggested that people could do yoga to maintain their physical and mental health. This will not help you only in the long term, it will also help you to fight COVID-19 if you get it, he suggested. To welcome you all on behalf of youthnews.online, Paramarth Niketan Ashram and Indian Yoga Association, इन द इंटरनेशनल योगा ई कॉन्क्लेव 2021. आज हमारे बीच में बहुत सारे ऐसे व्यक्तित्व हैं, महान विभूतियां हैं, जिनसे वैसे रूबरू हो पाना शायद मुश्किल होता, लेकिन कोरोना ने काफी सब कुछ आसान कर दिया और शायद हम लोग इस प्लेटफॉर्म पर यहाँ पर ऐसे समय में हैं जबकि पूरा देश कोरोना से जूझ रहा है और ये सही जरूरत है. ये कार्यक्रम इस समय की जरूरत बन चुका है. ऐसे कार्यक्रम में यहाँ आए हुए सभी अतिथियों का, यहाँ पर आए हुए सभी महान विभूतियों का मैं हार्दिक स्वागत, वंदन एवं अभिनंदन करता हूँ. दिस इवेंट इज ऑर्गेनाइज्ड बाय youthnews.online इन एसोसिएशन विद इंडियन योगा एसोसिएशन, परमार्थ निकेतन आश्रम एंड इंडियन योगा एंड नेशनल यूथ फाउंडेशन.
This event is supported by City Montessori School, Vishwa and Vyasa Canada, the Art of Living Foundation, Hanspurna Yoga Institute, Sarva Yoga International, Resonance the Yoga Institute, International Naturopathy Organization, SB Pass, World Yoga Federation, Yoga Alliance International, Sanmarg Event International, Adhyatma Yoga Kendra, Soham Department of Yoga and Naturopathy, MJ College, Jalgaon, Ananda Ashram, Pondicherry, Dr. Nutan Ayurveda at Garbh Sanskar Academy, Manav Dharma, Argentina, Hindu Parishad. We'd like to welcome everyone on board. We'd like to welcome Mr. Ravi Tripathi, Indian Idol finalist, and who represented India internationally in Asian Games. We would like to welcome chief guest, Dr. H.R. Nagendra Guruji. He has joined us. We welcome you all on behalf of our entire team and on the behalf of the supporting organizations. We would like to welcome Ms. Bhanumati Narasimhan, the chairperson, Women Empowerment and Child Care Programs from Art of Living Foundation. We would like to welcome Dr. Jagdish Gandhi, founder, CMS Group of Institutions. We would like to welcome Dr. Ananda Balyogi Bhavnani Ji, Chairman ICYER and Yoganjali Natyalam. We would like to welcome Subodh Tiwari Ji, Vice President, Indian Yoga Association and Founder Director, Kavalya Dham. We would like to welcome Sarita P. Naik, the founder of UGLC and the faculty of AYG Academy. We would like to welcome Dr. Ishwar K. Baswareddy, Director Murarji Desai, National Institute of Yoga, Dr. Vishwas Manlikji, founder Yoga Vidya Dham, Swamini Durga Saraswati Ji, the faculty, Peter Rosina, founder Project P-Slides, Apainay Das, president ISKCON Temple, Dr. Satendra Kumar Mishra, faculty member, Faculty of Yoga and Alternative Medicine, Lucknow University. We would like to welcome you all on board for making this event a memorable event. And ek bar punah yahan aaye hue sabhi atithiyon ka main अपनी संस्था youthnews.online की तरफ से, परमात्म निकेतन आश्रम की तरफ से, नेशनल यूथ फाउंडेशन की तरफ से और इंडियन योगा एसोसिएशन की तरफ से हार्दिक स्वागत, वंदन एवं अभिनंदन करता हूं और इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए अपने होस्ट से अनुरोध करता हूं। धन्यवाद। अब मैं स्वागत करना चाहूंगी श्री अपरिमेय दास जी का, हु इज द प्रेसिडेंट ऑफ ISKCON टेम्पल एंड हु विल गाइड अस ऑन हाउ योगा एंड स्पिरिचुअलिटी कैन हेल्प द यूथ। बहुत बहुत अभिनंदन और हिमांशु जी का बहुत अच्छा प्रयास है। बड़ा प्रसन्नता हो रही है कि यूथ को लेकर के, बहुत सारे लोगों को लेकर के योगा पे चर्चा हो रहा है। तो योग को समझने के लिए हमारे जो आचार्य और हमारे शास्त्र जो हमको बताते हैं उस पर हम संक्षेप में चर्चा करेंगे कि योग को हम इतना जरूर समझें, वास्तव में योग क्या है। योग का मतलब होता है जुड़ना। अभी जुड़ना है तो किससे किसको जुड़ना है, इन दोनों बातों को समझना बहुत आवश्यक है। पहले हम ये समझे कि वास्तव में हमको योग करना किसको है। योग शरीर को करना है या योग मुझे करना है या योग सूक्ष्म शरीर को करना है, यानी जुड़ना किसको है और किससे जुड़ना है, परमात्मा से। तो योग, वास्तविक योग में दो चीजें आवश्यक हैं, एक परमात्मा को जानना कि वास्तव में परमात्मा कौन है और दूसरा ये जानना कि मैं कौन हूं। क्योंकि जब तक मैं इन दोनों में कंफ्यूज रहूंगा मेरा योग वास्तव में सफल नहीं होगा। तो मुझे पहली चीज ये जाननी है कि वास्तव में योग का मतलब, कई बार लोग ऐसा सोचते हैं जो बहुत ज्यादा योग को गंभीरता से नहीं समझते, वो सोचते हैं योग का मतलब एक अच्छा व्यायाम जिससे हम स्वस्थ रहें और हम अच्छा भोजन, अच्छा प्रसाद और संसार के भोगों को भोग सकें। तो वास्तविकता में उन लोगों ने इस योग को योगा न रहने दिया, उसको भोगा बना दिया है कि इसका लक्ष्य भोग हो गया है कि हम स्वस्थ रहें, हमारा बॉडी अच्छा रहे और हम अच्छा से अच्छा संसार का भोग कर सकें। लेकिन वास्तविकता में जो वास्तविक योग है, जो पतंजलि का योग है, या हम जो योग की वास्तविक योग की बात की जाए तो योग का मतलब है भगवान से जुड़ना, आत्मा का परमात्मा से मिलन। और ये कैसे संभव है, ये तभी संभव है जब हम इन दोनों विषयों को समझें कि वास्तव में मैं कौन हूं और भगवान कौन है, यानी परमात्मा कौन है। जब तक हम परमात्मा को नहीं जानेंगे तब तक हमारा योग पूरा नहीं होगा और जब तक हम ये नहीं जानेंगे कि जुड़ना किसको है तब तक हमारा ये योग सफल नहीं होगा। योग व्यक्ति को शारीरिक स्वास्थ्य तो प्रदान करता ही है, उसके साथ साथ जो हमारा सूक्ष्म शरीर है, स्थूल शरीर के साथ साथ सूक्ष्म शरीर को भी ये शुद्ध करता है, शक्ति देता है
और हमें हमारी वास्तविक जो यात्रा है जिस पर हम सब निकले हुए हैं उसको सफल करता है कि हम वास्तविकता में जो जन्म मृत्यु जरा व्याधि 84 लाख योनियों में भ्रमण कर रहे हैं उससे निकल करके हम परमात्मा का सानिध्य प्राप्त कर सकते हैं, भगवान का सानिध्य प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इन दोनों में ये आवश्यक है कि हम ये जाने कि परमात्मा कौन है, भगवान कौन है, किससे जुड़ना है। कई बार लोग प्रकाश से जुड़ते हैं, कई बार लोग बिंदु से जुड़ते हैं, कई बार लोग मोमबत्ती लगा करके उससे ध्यान केंद्रित करते हैं, कई बार विभिन्न विभिन्न तरीके से लोग जुड़ना चाहते हैं, लेकिन किससे जुड़ रहे हैं वो उनको क्लियर नहीं। तो शास्त्र बताता है वास्तविकता में कि हमको किससे जुड़ना है, कैसे जुड़ना है। तो भगवद गीता अध्याय 8 में श्लोक संख्या 13 में वर्णन आता है, ओमित्येकाक्षर ब्रह्म व्यवहारन मामनुस्मरन य प्रयाति तजन देहम स याति परमाम गतिम। इस योगाभ्यास में स्थित होकर अक्षरों के परम संयोग यानी ओमकार ओम का उच्चारण करते हुए यदि कोई भगवान का निरंतर चिंतन करता है और अपने शरीर का त्याग करता है तो वह निश्चित रूप से आध्यात्मिक लोक को जाता है, आध्यात्मिक जगत में जाता है। तो अगर हम आध्यात्मिक जगत में जाना चाहते हैं, वास्तविक योग के परम लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं, तो आवश्यक है कि हम परमात्मा का चिंतन करें। और जैसा कि गीता बता रही है कि ओम का उच्चारण करते हुए, लेकिन ओम का वास्तविक अर्थ क्या है, ओम क्या है। ओम भगवान की एक निराकार ध्वनि है जिसको भगवान ने भगवद गीता के 10वें अध्याय के 25वें श्लोक में स्पष्ट किया है, महर्षि राम भृगुरम भृगुरहम गिराम स्मेक मक्षरम यज्ञानाम जपयज्ञो अस्मि स्थावराणाम हिमालयम। महर्षियों में भृगु हूँ, वाणी में दिव्य ओमकार हूँ। भगवान श्री कृष्ण साक्षात बोल रहे हैं कि मैं दिव्य वाणी में, वाणी में दिव्य ओमकार हूँ, यानी ओम की जो ध्वनि है वो वास्तव में भगवान श्री कृष्ण हैं। ये समस्त यज्ञों में पवित्र नाम का कीर्तन यानी जप, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, ये जो जप है ये यज्ञ जो है ये समस्त यज्ञों में सर्वश्रेष्ठ यज्ञ है और ये भगवान से जुड़ने का सबसे सरल साधन है। क्योंकि मैं जीवात्मा हूं और मुझे परमात्मा से जुड़ना है तो परमात्मा से जुड़ने का सबसे सरल साधन शास्त्रों में बताया गया भगवान के पवित्र नाम का जाप, इसको बोलना है और ध्यान पूर्वक सुनना है। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जैसे ही हम भगवान के पवित्र नाम का उच्चारण करते हैं, हमारा भगवान का नाम, भगवान का रूप, भगवान का गुण, भगवान की लीला, भगवान का धाम, भगवान के जन्म, सबका स्मरण हो जाता है, यानी हम सबसे जुड़ जाते हैं, यानी वास्तविक योग हो जाता है। और ये योग हमारे चित्त को शुद्धि देता है, हमको आत्मबल देता है और हम वास्तविकता में अपनी चित्त शुद्धि करके परमात्मा को प्राप्त कर सकते हैं, उनके प्रेम को प्राप्त कर सकते हैं। तो इसका सबसे सरल साधन है भगवान के पवित्र नामों का योग, जो वेद पुराण उपनिषदों में हम सबको बताया गया। भगवद गीता में भगवान से अर्जुन ने प्रश्न किया कि हे भगवान, जो आपका ध्यान निराकार रूप में करते हैं वो ज्यादा सफल आसानी से होते हैं या आपके साकार स्वरूप का जो चिंतन करते हैं वो आसानी से सफल होते हैं। क्योंकि भगवान का जो साक्षात्कार है दो स्वरूपों में किया जाता है, साकार स्वरूप में और निराकार स्वरूप में। तो भगवान अर्जुन पूछ रहे हैं कि इन दोनों में वास्तव में सहज क्या है, सरल क्या है, किसको किया जाए, किसको आसानी से किया जा सकता है, किसमें प्रगति तीव्रता से हो सकती है, सहजता से योग का परम लक्ष्य प्राप्त हो सकता है। तो भगवान बोलते हैं कि वास्तविकता में निराकार साधना में व्यक्ति को चिंतन करने में असुविधा होती है कि वास्तव में वो किसका चिंतन करे, उसको वो किसका ध्यान करना है, इस पर उसका विचार पूर्ण रूप से नहीं हो पाता, यानी उसके लिए टफ है, मुश्किल है। तो भगवद गीता के 12वें अध्याय के 5वें श्लोक में भगवान बोलते हैं, क्लेशो अधिकरस्ते शाम अव्यक्ता शक्त चेत साम अव्यक्ता ही गति दुख देह वाद्युर्वाप्यते। जिन लोगों के मन परमेश्वर के अव्यक्त निराकार स्वरूप के प्रति आसक्त हैं उनके लिए प्रगति कर पाना अत्यंत कष्टप्रद है, देहधारियों के लिए उस क्षेत्र में प्रगति कर पाना सदैव दुष्कर होता है। यानी जिन्होंने शरीर धारण कर रखा है
वो अगर निराकार स्वरूप का ध्यान करते हैं तो उनके लिए ये थोड़ा मुश्किल है, आसान नहीं है। जबकि अगर कोई भगवान की वर्शिप करता है, भगवान को जान करके, वास्तव में परमात्मा तो एक ही है, देवी देवता अन्य है, बहुत सारे हैं, 33 करोड़ हैं, 33 प्रमुख देवता है, लेकिन वास्तविकता में परब्रह्म परमात्मा एक है। जैसे संसार में सूर्य एक है, अलग अलग स्थानों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है, कोई उसको सूरज बोलता है, कोई सन बोलता है, कोई शाम बोलता है, इसी प्रकार से परब्रह्म परमात्मा एक है। और वो परब्रह्म परमात्मा कौन है ये हमारे वेद बताते हैं, हमारे उपनिषद बताते हैं, हमारे देवी देवता बताते हैं, ब्रह्मा बताते हैं, हनुमान जी बताते हैं, शिव जी बताते हैं, गणेश जी बताते हैं, सभी लोग, वहां कोई कंफ्यूजन नहीं है। हम लोग नहीं समझ रहे हैं कि वास्तव में परमात्मा कौन है, किससे हमको जुड़ना है, योग को पूर्णता कैसे देनी है। तो उसका सबसे सहज साधन है, बताया गया कि वास्तव में परब्रह्म परमात्मा एक है। उसको जैसे सूर्य को अलग अलग स्थानों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है, इसी प्रकार से परमात्मा को किसी स्थान पर उनको गॉड बोला जाता है, किसी स्थान पर उनको अल्लाह बोला जाता है, किसी स्थान पर उनको जैसे यहूदी जेहोवा बोलते हैं, मुस्लिम धर्म के लोग उनको अल्लाह बोलते हैं, ईसाई धर्म के लोग उनको गॉड बोलते हैं। लेकिन सनातन धर्म का हम लोग सही ज्ञान न रखने के कारण वास्तविकता में ये जानते ही नहीं है कि परब्रह्म परमात्मा है कौन। कभी हम हनुमान जी बोलते हैं, कभी गणेश जी बोलते हैं, कभी शिव जी बोलते हैं, लेकिन शास्त्र बताता है कि वास्तव में परब्रह्म परमात्मा भगवान श्री कृष्ण है। ईश्वर परमा कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादि आदि गोविंद सर्व कारण कारणा, और वो सभी कारणों के कारण हैं। तो उन भगवान की हम शरण में जाएं, यानी उनका चिंतन करें। तो अगर हम सब व्यष्टि आत्मा हैं, अगर हम भगवान श्री कृष्ण का चिंतन करते हैं, उनका ध्यान करते हैं, उनकी वर्शिप करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उनको भोग लगाते हैं, उनका नाम लेते हैं, उनके मंदिर जाते हैं, तो हम उनसे योग करते हैं, यानी उनसे जुड़ते हैं। तो भगवान से जुड़ने का सबसे सहज साधन जो शास्त्रों में बताया गया वह है भगवान के पवित्र नामों का जाप। और खास करके जो वर्तमान युग चल रहा है इसमें योग का क्या साधन है इसको भी शास्त्र में बताया गया। 4 युग हैं, सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग। सतयुग में ध्यान के द्वारा योग सफल होता था, यानी भगवान की प्राप्ति होती थी। त्रेता युग में यज्ञ के द्वारा योग सफल होता था, भगवत प्राप्ति होती थी। द्वापर युग में अर्चा विग्रह की पूजा के द्वारा योग होता था, भगवान की प्राप्ति होती थी। और जो वर्तमान समय चल रहा है कलयुग, ये केवल नाम अधारा, कलयुग केवल नाम अधारा, हरिर नाम हरिर नाम हरिर नामेव केवलम, कलो नास्तेव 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 गतिरन्यथा। भगवान को प्राप्त करने का, वास्तविक योग को करने का शास्त्र बोलते हैं अन्य कोई रास्ता नहीं है, नहीं है, नहीं है। यानी इस कलयुग में, वर्तमान समय में हम भगवान का नाम जप करेंगे तो हम भगवान से डायरेक्ट जुड़ जाएंगे, उनके स्वरूप का ध्यान करेंगे, और ये बहुत सहज है। इससे हमारा चित्त शुद्ध होगा, हम भगवान का सहज ध्यान करके अपने चित्त को शुद्ध कर सकते हैं और सूक्ष्म तथा स्थूल दोनों को शक्ति प्रदान कर सकते हैं। सूक्ष्म शरीर ही हमारा अगले शरीर का कारण बनने वाला है। अभी वर्तमान समय में जैसा मेरा मन, वैसा मेरा बुद्धि, जैसा मेरा अहंकार है, वही कारण बनेगा मेरे अगले स्थूल शरीर का। तो अगर हम सब चाहते हैं कि हमको अगला स्थूल शरीर अच्छा मिले, सुंदर मिले, निरोगी मिले, अच्छा कुल मिले, अच्छा परिवार मिले, तो ये सारी व्यवस्था है। योग करके व्यक्ति उच्च लोकों को जा सकता है, उच्च परिवार में जन्म ले सकता है, उच्च जीवन को प्राप्त कर सकता है, उच्च मस्तिष्क प्राप्त कर सकता है, सब कुछ संभव है योग से। तो मैं आप सब लोगों से अनुरोध करूंगा कि अगर आप चाहते हैं कि इस जीवन में भी आप आनंद में रहें और आपका अगला जन्म जो कि निश्चित है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि अगला जन्म है कि नहीं है, समय का अभाव है और हम एक एक बात को स्पष्ट रख सकते हैं हम लोग कि वास्तविकता क्या स्थिति है। हमारा अगला जन्म निश्चित है और जो अगला जन्म है वो आपको कैसा मिलेगा ये आपके ऊपर है कि आप चाहें तो अच्छा अगला जन्म लें, आप चाहें तो बुरा अपना जन्म लें, और ये डिसाइड करेगा आपका मन, आपकी बुद्धि, आपका अहंकार। तो अगर हम अपने मन, बुद्धि, अहंकार को शुद्ध कर रहे हैं योग के माध्यम से, भगवान के पवित्र नाम के माध्यम से, तो निश्चित रूप से हम इस जीवन में भी आनंदित रहेंगे, प्रसन्न रहेंगे, और अगले जन्म में भी आनंदित और प्रसन्न रहेंगे। तो हमारा आप सबसे आग्रह है
कि आप सब लोग भगवान के पवित्र नाम का जप करिए और जो वास्तविक योग है उसको स्वीकार करिए और अपना मनुष्य जीवन सफल करिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। श्रील प्रभुपाद की जय। गुरु महाराज की जय।